आवर टॉपिक इज लैंग्वेज ऑफ पैथोलॉजी। इसमें कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो पैथोलॉजी के सब्जेक्ट में यूज होती हैं। सबसे पहले है बायोप्सी और देन ऑटोप्सी। बायोप्सी और ऑटोप्सी दोनों ही ऑर्गेनिज्म से लिए जाने वाले सैंपल हैं जिन पे टेस्टिंग की जाती है, लेकिन इनमें डिफरेंस ये है कि जो बायोप्सी है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म का सैंपल होता है और जो ऑटोप्सी है वो डेड बॉडी का सैंपल होता है। अब बायोप्सी की डेफिनेशन देखते हैं। Biopsy is a medical procedure where a small sample of tissue or cells is taken from body for examination। यानी कि बॉडी से एक सैंपल लिया जाता है टिश्यू का या सेल का उसकी एग्जामिनेशन के लिए। It is usually done to diagnose or determine the nature of a suspected disease or condition। इसे क्यों किया जाता है? ताकि डिटरमाइन या डायग्नोज किया जा सके किसी भी डिसीज या कंडीशन की नेचर को। उसके बाद है ऑटोप्सी, आल्सो नोन एज अ पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन, is a medical procedure performed after a person has died to determine the cause of death and investigate the underlying diseases or conditions। अब अगर किसी पर्सन की डेथ हो जाती है तो उसका पोस्टमार्टम किया जाता है ये पता लगाने के लिए कि ये आइदर ये क्रिमिनल केस है या उसको कोई डिसीज थी या क्या वजह थी उसकी डेथ की। तो उसके लिए जो उसकी एग्जामिनेशन की जाती है, उसके जो सैंपल लिए जाते हैं उसको हम बोलते हैं ऑटोप्सी। अब पैथोजेनेसिस रेफर्स टू द प्रोसेस बाय विच अ डिसीज डेवलप्स एंड प्रोग्रेसेस विद इन द बॉडी। बॉडी के अंदर जो डिसीज डेवलप होने का जो प्रोसेस है, जो मैकेनिज्म है, उसे हम बोलते हैं पैथोजेनेसिस। अब डिसीज क्या है? बॉडी के अंदर होने वाली कोई भी एबनॉर्मल कंडीशन या भी डिसऑर्डर जो कि बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग को इफेक्ट करता है उसे हम बोलते हैं डिसीज। उसके बाद है डायग्नोसिस। डायग्नोसिस इज द प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग एंड डिटरमाइनिंग द नेचर ऑफ अ डिसीज और कंडीशन। अब किसी भी डिसीज या कंडीशन को जो आइडेंटिफाई करने का प्रोसेस होता है उसे हम बोलते हैं डायग्नोसिस। इट इन्वॉल्व्स इवेलुएटिंग अ पर्सन सिम्टम्स, मेडिकल हिस्ट्री एंड कंडक्टिंग वेरियस टेस्ट एंड एग्जामिनेशन। अब डायग्नोसिस किस तरह से की जाती है? साइन और सिम्टम्स की बेस पे भी की जाती है, पर्सन की मेडिकल हिस्ट्री के बेसिस पे भी की जाती है और जो मेडिकल या लेबोरेटरी टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं उनकी रिपोर्ट्स की बेसिस पे भी डायग्नोसिस की जाती है। अब है प्रोग्नोसिस। प्रोग्नोसिस बेसिकली हम कहते हैं कोई भी ओपिनियन है किसी का, जैसे कोई अंदाजा है कि अगर कोई भी डिसीज है तो उसको मेडिकल उसकी जो साइंस एंड सिम्टम्स है और उसकी जो हिस्ट्री है और इन सब चीजों को देखते हुए कोई भी अंदाजा लगाना कि आप ठीक हो जाओगे या आप नहीं, या फिर कोई नहीं बच सकता। जैसे कि अगर हम डायग्नोसिस में प्रोग्नोसिस में डिफरेंस देखें तो ये जो डायग्नोसिस इज फ्लू, जो नीचे इमेज अटैच की हुई है, वो डॉक्टर बता रहा है पेशेंट को कि योर डायग्नोसिस इज फ्लू, यानी कि उसने फ्लू को डायग्नोस किया है। उसके बाद उसकी प्रोग्नोसिस, उसका अंदाजा ये है कि योर प्रोग्नोसिस इज अ फुल रिकवरी आफ्टर लॉट्स ऑफ रेस्ट, यानी कि आप रेस्ट करोगे तो आप कंप्लीटली रिकवर हो जाओगे। अब एटियोलॉजी क्या है? किसी भी डिसीज की जो कॉज है और उसकी जो ओरिजिन है जहां से वो डिसीज हो रही है या वो कंडीशन हो रही है उसे हम बोलते हैं, उसकी स्टडी को हम बोलते हैं एटियोलॉजी। इसमें क्या होता है? इट इन्वॉल्व्स अंडरस्टैंडिंग द फैक्टर्स दैट कंट्रीब्यूट टू डेवलपमेंट एंड प्रोग्रेशन ऑफ अ पर्टिकुलर डिसीज। अब उन सब फैक्टर्स की अंडरस्टैंडिंग जो कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं डेवलपमेंट में उस पर्टिकुलर डिसीज की, उन सबको हमने एटियोलॉजी में स्टडी करना होता है। इसके बाद है क्लिनिकल साइंस एंड सिम्टम्स। क्लिनिकल साइंस एंड सिम्टम्स आर इंडिकेशंस और मैनिफेस्टेशंस ऑफ अ डिसीज और कंडीशंस दैट कैन बी ऑब्जर्व्ड और रिपोर्टेड बाय अ पेशेंट। क्लिनिकल साइंस एंड सिम्टम्स ऐसे इंडिकेशंस हैं किसी भी डिसीज या कंडीशन के जो कि ऑब्जर्व किए जाते हैं और रिपोर्ट दिए जाते हैं पेशेंट के थ्रू या फिर जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है उसके थ्रू। अब साइंस क्या है? साइंस आर ऑब्जेक्टिव फाइंडिंग्स दैट आर कैन बी मेजर्ड और ऑब्जर्व्ड बाय अ हेल्थ केयर प्रोफेशनल। अब इन दोनों में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस बताया हुआ है कि साइंस में और सिम्टम्स में क्या डिफरेंस है। साइंस जो है वो ऐसी ऑब्जेक्टिव फाइंडिंग्स हैं जिनको मेजर या ऑब्जर्व किया जाता है सिर्फ हेल्थ केयर प्रोफेशनल से, जैसे कि फीवर है वो अब जाके वो थर्मोमीटर से या किसी डॉक्टर को वो पेशेंट चेक करवाएगा, या फिर एबनॉर्मल लेबोरेटरी जो टेस्ट के रिजल्ट है। अब वो जो लेबोरेटरी टेस्ट के जो रिजल्ट है या जो लेबोरेटरी टेस्ट हो रहे हैं वो किसी भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल के थ्रू ही हो रहे हैं और वो ही उसको रिपोर्ट करेगा।
और ऑन द अदर हैंड जो सिम्टम्स हैं वो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंसेस हैं जो कि पेशेंट के थ्रू रिपोर्ट किए जाते हैं, सच एज जैसे कि अगर पेशेंट को पेन फील हो रही है या फटीग या वो उसको थकावट फील हो रही है या नोजिया फील हो रहा है तो वो पेशेंट ही बता सकता है। These signs and symptoms help healthcare professionals in diagnostic process by providing valuable information about the underlying conditions. अब सिंड्रोम है। Syndrome is a collection of signs and symptoms that occur together and are characteristic of a particular disease or condition. साइंस और सिम्टम्स का जो कलेक्शन है उसे हम बोलते हैं सिंड्रोम, और ये किसी भी पार्टिकुलर डिसीज का जो कलेक्शन है साइंस और सिम्टम्स का उसे हम बोलेंगे सिंड्रोम। Thanks for watching my video and subscribe my channel for more videos related to microbiology subject.